बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। हकीम शाहिद इकबाल आपकी खिदमत में हाज़िर है नईम क्लिनिक की जानब से बहुत ही ज़बरदस्त से नुस्खे के साथ। नाज़रीन, आज का हमारा नुस्खा है रेशा बलगम के लिए, खांसी के लिए। बहुत से अफराद को ये मसला बन जाता है, मौसम बदलता है उस वक्त ही होता है, या अक्सर अफराद को ये मसला दरपेश रहता है, इनके नज़ला, ज़ुकाम, खांसी। मौसम चेंज हुआ तब भी मसला बन जाता है, बारिश हुई तब भी मसला बन गया, या वैसे हवा लगी ठंडी या गर्म हवा लगी फिर मसला बन गया। ऐसे अफराद की जो क़ुव्वत मुदाफ़त वो कमज़ोर होती है, उन अफराद के लिए एक नहायत ही ज़बरदस्त और आसान सा नुस्खा लेकर आया हूँ। ऐसे अफराद जो कहते हैं कि उन्हें रेशा बलगम खांसी के मसाइल लग जाते हैं या लगे रहते हैं, वो जो नुस्खा इस्तेमाल करते रहे, इंशाल्लाह इसके इस्तेमाल से आपकी जो क़ुव्वत मुदाफ़त है उसमें भी इजाफ़ा होगा। नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, रेशा जब बलगम बन जाती है वो भी इंशाल्लाह अल्लाह पाक के हुक्म से आपकी ठीक हो जाएगी। नाज़रीन किराम, जो नुस्खा है वो आप नोट कर लें। साबुत हल्दी आपने लेनी है, गट्ठी वाली साबुत हल्दी ले, उसको पाउडर कर लें, बारीक पीस के रख लें। सालन वगैरह में भी यही आप हल्दी इस्तेमाल किया करें, बारीक की हुई हल्दी ना लिया करें बाजारी, खुद इसको बारीक करके रख लिया करें। थोड़ी सी मेहनत कर लिया करें अपने लिए, तो इंशाल्लाह आपको बहुत ही अच्छे इसके रिज़ल्ट भी मिलेंगे। जब साबुत हल्दी बारीक की हुई वो आपने लेनी है, चाय वाले चम्मच का तीसरा हिस्सा हल्दी का पाउडर तैयार किया हुआ, और आधी आपने लेनी है चम्मच सौंफ, और एक टुकड़ा यानी कि 1 इंच का टुकड़ा आप ले लें मुलट्ठी। तीनों अज्जा हैं, तीनों अज्जा को आप रात को 1 गिलास पानी में भिगो दें। दूसरे दिन सुबह खाली मैदा नाज़रीन किराम इसको आप हल्की आंच पर पकाएं। जब आपका आधा गिलास पानी रह जाए, सारी चीज़ों को छान लें। हल्दी तो पानी में हल हो जाएगी, बाकी चीज़ें जो है मुलट्ठी और सौंफ उसको छान के अलहदा कर दें। जो पानी होगा उसको नीम गर्म हालत में आपने पी लेना है। इसमें आप हस्बे ज़ायक़ा गुड़ भी डाल सकते हैं, शहद भी डाल सकते हैं। जो शुगर वाले मरीज़ हैं वो गुड़ शहद के बगैर इसको नीम गर्म हालत में पी ले, सुबह खाली मैदा। ज़्यादा मसला हो रेशा बलगम खांसी का तो 2 टाइम भी आप इसी तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि रात को भिगो दें, सुबह पी लें, और सुबह का भिगो दें, शाम को पी लें। इंशाल्लाह चंद ही दिन इस्तेमाल से खांसी, रेशा बलगम वो भी ठीक होगा। आपकी जो क़ुव्वत मुदाफ़त है उसमें भी इजाफ़ा होगा। नाज़रीन, बहुत ज़बरदस्त ये टोटका, इसको लाज़मी इस्तेमाल करें, और 5 वक्त की नमाज़ पाबंदी के साथ पढ़ा करें, तौबा इस्तिग़फ़ार किया करें। इंशाल्लाह अल्लाह पाक ज़िंदगी में भी आपके लिए आसानियाँ पैदा करेंगे और आखिरत में भी। जिन व्यूअर्स ने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें, ताकि सबसे पहले आपको हमारी वीडियो मिले और आपका कमेंट हमें मौसूल हो। और हमारे फेसबुक पेज को लाजमी लाइक कर लें। नाज़रीन किराम, वीडियो अगर अच्छी लगे तो उसको आपने शेयर ज़रूर करना है, सदका जारिया है, दुआ में याद रखिएगा। इसी के साथ हकीम शाहिद इक़बाल को इजाज़त दीजिएगा। फ़ी अमान अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम।